Hello everyone, this is Shoaib and now you're watching Maximum Electronics. If you're not subscribed our YouTube channel, then please subscribe our channel and don't forget to press the bell icon for latest updates. So आज हमारे पास है सोल्डरिंग आयरन, जो कि वैसे भी सोल्डरिंग आयरन हमारे चैनल पे हमने बहुत बार डिस्कस करी है, लेकिन आज हम जो दिखाने वाले हैं वो है भैया सोल्डरान का सोल्डरिंग आयरन। तो ये हमारे पास सोल्डरिंग आयरन है, इस पर कुछ लिखा है। हमारा 25 वाट का ये सोल्डरिंग आयरन है, 230 वोल्ट जो हमारा इंडिया का ऑपरेटिंग वोल्टेज है, और ये इस तरीके का है। मैक्सिमम रिटेल प्राइस जो है यहाँ पे 280 लिखा हुआ है। मैंने इसे परचेज़ किया है 200 रुपीज़ में। और चलिए अब इसे खोल कर देखते हैं कि इसके अंदर क्या है और बिल्ड क्वालिटी का पता लगाते हैं। ओपन करने के बाद ये हमारा सोल्डरिंग आयरन कुछ इस तरीके का दिख रहा है, काफ़ी हैवी लगता है। मैंने और दूसरे सोल्डरिंग आयरन यूज़ किए हैं, वाइट वाले टोयोटोन, ये चाइनीज़ आइटम, वो काफ़ी हल्के होते हैं, थोड़ा वजन है। बिल्ड क्वालिटी भी गजब है। और इसमें कुछ थोड़ा सा सोल्डरान के बारे में ये कागज़ में कुछ लिखा हुआ है, ये इस तरीके का। इसमें होलोग्राम वगैरह सारी चीज़ दी हुई है, और हर जगह पे आपको सोल्डरान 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 ही नज़र आने वाला है। ये देखिए, इसके हैंडल पे भी सोल्डरान लिखा हुआ है। अब इसे ओपन करके देखते हैं। तो ये वायर हम इस तरीके से ओपन कर लिए हैं। टोटल वायर की जो लेंथ की बात कर रहा हूँ मैं, तो लेंथ इसमें मैंने मेजर किया है तो 1.5 मीटर के आसपास इस वायर की लेंथ है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखिए, वायर के ऊपर में भी आपको सोल्डरान ही लिखा मिलेगा। तो ये रहा टोटल हमारा ये। और यहाँ पे वारंटी की भी बात कही गई है कि इसमें कुछ वारंटी है, ये देखिए। तब आपको मिलेगा 100 के आसपास TDS। अब बात करते हैं इसके नोज़ल की और बिट की। तो कॉइल तो इसका बहुत ही ज़बरदस्त है, हैंडल भी ज़बरदस्त हैवी क्वालिटी का है। आप देखते हैं इसके बिट को, तो ये बिट देखिए, ये सोल्डरान लिखा हुआ है इस पर भी। इसका बिट इस तरीके का है। और जो ओरिजिनल सोल्डरान का बिट होता है उसमें कार्बन बहुत कम पकड़ते हैं, मतलब यहाँ पे कार्बन जमने का जो चांसेस हैं बहुत ही लेस होते हैं। यही रीज़न है कि सोल्डरान इतना महंगा आता है दूसरे सोल्डरिंग आयरन से। और यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें इस सोल्डरिंग आयरन की दी हुई है कि बहुत ही तेज़ी से टेम्परेचर पकड़ता है, और जो टेम्परेचर ट्रांसमिशन है जो बिट और कॉइल का, वो भी इसमें बहुत ही गजब है। सारी चीज़ें इस पर लिखी हुई है, क्या क्या इसमें फीचर्स हैं। ड्यूरेबल एलिमेंट डिज़ाइन फॉर लॉन्ग लाइफ। तो लॉन्ग लाइफ की बात करूँ तो यार, मैं ये सोल्डरिंग आयरन 2 साल से यूज़ कर रहा हूँ, अब तक के कुछ नहीं हुआ। इससे ही समझ में आता है कि कितना इसका लाइफ है। अब इसके सोल्डरिंग की बात करते हैं, चलिए कुछ सर्किट इसमें सोल्डरिंग करते हैं। चलिए अब सोल्डरिंग करके देखते हैं। तो ये हमारा सोल्डरिंग आयरन, और जो कि गर्म हो गया, ऐसा लग रहा है, धुआं उड़ रहा है। ये देखो, रांगा भी इसमें गर्म हो रहा है। तो अभी हम करने वाले ये हैं कि ये जो पिन है, मेल पिन जो है, उसको हम इस LCD के साथ में अटैच करेंगे। सबसे पहले ये पिन को इसके साथ इस तरीके से लगा लिया, और रांगा जो है उसको यूज़ करते हैं। इस कॉर्नर से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, कम। तो फर्स्ट पिन से स्टार्ट कर रहे थे, अब ये सेकंड पिन, और ये कंटिन्यूसली हो जाएगा सारे लगातार ये सारे पिन। ये है हमारा तीसरा, ये दूसरा, सोल्डरिंग हमने कर लिया है। अब इसकी क्वालिटी चेक करते हैं कि इसका क्वालिटी कैसा है। देखो, एकदम बेहतरीन दिख रहा है, सारे सेपरेटेड हैं, शॉर्ट भी नहीं हुए हैं। तो ओवरऑल इस सोल्डरिंग आयरन का परफॉर्मेंस तो सोल्डरिंग में भी गजब है।